आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, छींकें आने की परेशानी है, ये बीमारी काफ़ी लंबे टाइम से है, सांस की नली में सूजन है, खांसी है, पुरानी खांसी है, सांस फूलता है, अस्थमा है, नज़ले की एलर्जी है, इसके लिए बता रहा हूँ बहुत ही शानदार देसी उपाय। आप क्या करेंगे, एक गिलास पानी लेंगे, एक गिलास पानी में 4 से 5 गुड़हल के फूल डालेंगे, उस पानी को इतना बॉयल करेंगे, इतना उबालेंगे, जो आधा गिलास पानी रह जाए उसे आप छान के पी लेंगे। आराम तो फौरन मिलेगा आपको, पहले ही दिन से आराम मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन इस रेसिपी को आप 2 से 3 महीने लगातार इस्तेमाल करेंगे। 2 से 3 महीने लगातार इस्तेमाल करने के बाद आपकी सांस की नली की सूजन भी दूर हो जाएगी, और जो अस्थमा की बीमारी रह रही थी, वो पुराना नज़ला था आपका, वो भी दूर हो जाएगा।